नमस्कार सांग माने आपन को स्वागत आम चैनल धनवंतरी आयुर्वेदिक रे। दयाकोरी आम चैनल को सब्सक्राइब आ लाइक करंतु कमेंट माध्यम रे जणांतु सांग माने आमे आगो को को टॉपिक रे वीडियो बनेबु। चलंतु जानिबा काश बा शुष्क काश काहेकि हुए ओ को उपाय माध्यम रे आमे शुष्क खास को भलो करि परिबा। चलंतु जानिबा काश काहेकि हुए। देखो काश दुई तीन प्रकार होता है। से मध्यरु फास्ट है बातज पित्तज आउ कफज ए तीन प्रकार प्रायतः केस रे रही है। बातज खास शुष्क काश हुए, पित्तज खास कफ टे बाहर आउ कफज खास बलगम अधिक बाहर, अरुण वर्ण कफ बाहर पित्त काश आउ बात पित्त आउ तीनिटिया समाहार रोगी व्यस्त बहुल हो जाए। लास्ट को राज जख्मा आपण जानते टीबी रोग पीड़ित हुए हेले आकु आमे केमिति प्रतिहत करि परिबा आउ ए काश भली दूरबादी रोग केमिति मुक्ति पाई परिबा आमे ए वीडियो माध्यम रे जानिबा। काशर एक मुख्य मेन औषध हैला महालक्ष्मी विलास रस आउ आमर महाशीत बोलादी चूर्ण आ महू आउ हैला आमर हैला लक्ष्मी विलास लेह आकु आमे केमिति व्यवहार करिबा चलतु जानिबा। महाशीत बोलादी चूर्ण को आपण महू सहित खाली पेटरे 2 टाइम नबा पड़ो। महूरे आप गोटे चामच पकईदे ताकू टिके हाथ में भल से मिसेदे गरम पानी सहित ने। आउ लक्ष्मी विलास लेह जो मु फोटोटा देली देखु, लक्ष्मी विलास लेह को भात खाई सारा उपरे गोटे चामच चाटिकिना खाइबाकू पड़ो। प्लस नारदीय जो महालक्ष्मी विलास रस जो आसे टैबलेट ताकू आपन को बेगुनिया रस आपन संग्रहित करिया पड़ियो। बेगुनिया पत्र माने बेगुनिया पत्र रे रस टिके बाहर करिया पड़ियो। से रस सहित महालक्ष्मी विलास रस सेटा 700 रु 800 टका आगे आपन को पड़ियो। गोटे माने जो पैकेटटा आसे को कंपनी 700 800 नियंती, को कंपनी 300 400 नियंती। प्राइस अनुसार माने कंपनी अनुसार प्राइस तार एपट सेपट टिके हुए। ताकू आमर बेगुनिया रस सहित डेली भात खाइबार घंटाटे 1.5 घंटा पर बेगुनिया रस सहित गोटे टैबलेट 2 टाइम ने, सकाळ गोटे टैबलेट राति गोटे टैबलेट आपण एतिकी व्यवहार करिया फल पुरातन अति पुरातन बातज पित्तज कफज कि त्रिदोषक थाई होइतिबा काश को अति सहज एड़े दे पारिबे। चलतु सांग माने आज तो आमे ए वीडियो माध्यम रे जणाइलु काश किपरि भलो हला। आमे आउ को वीडियो बनैबु आपण हमकु कमेंट माध्यम रे जणांतु। आ दया करी हम चैनल को लाइक सब्सक्राइब आउ शेयर करंतु। जय जगन्नाथ सांग माने।